क्या आपके घुटने से कट-कट या क्लिक की आवाज आती है? इसे हल्के में लेना सही नहीं है, क्योंकि कई बार ये आर्थराइटिस की शुरुआती निशानी हो सकती है। हमारे घुटने में एक स्मूथ कार्टिलेज होता है जो जॉइंट को बिना फ्रिक्शन के चलने देता है, लेकिन जब ये कार्टिलेज धीरे धीरे घिसने लगता है तो मूवमेंट स्मूथ नहीं रहती और इसी वजह से आवाज आने लगती है। अगर इस आवाज के साथ दर्द, सूजन या सुबह उठते समय जकड़न महसूस हो रही है तो ये क्लियर वार्निंग साइन है कि जॉइंट डैमेज शुरू हो चुका है। फ्री एक्सपर्ट ओपिनियन के लिए अपनी MRI या एक्सरे टेलीग्राम या व्हाट्सएप पर भेजें 9205184545।